यह है नॉर्थ एटलांटिक ओशन। इसे समुंदर का कातिल कहा जाता है। ये वही इलाका है जहां हजारों जहाज हैरत अंगेज तौर पर गायब हो चुके हैं। ये ओशन इतना खतरनाक है जहां बड़े बड़े जहाज जाने से डरते हैं। जब यहाँ लहरें उठती हैं तो ऐसा लगता है जैसे खुद समुंदर किसी को निगलने निकला हो। टाइटैनिक की तबाही भी इसी समुंदर में देखी गई थी। हैरानी की बात यह है कि इतने सारे वाकयात के बाद भी यहाँ पर जहाजों का आना जाना लगा रहता है, क्योंकि इसके नीचे छुपा है काला सोना, तेल और गैस। दोस्तों, अगर आपको फ्री में इस ओशन में जाने का मौका मिले तो क्या आप अपनी जान का रिस्क लेकर यहाँ जाएंगे?